हेलो दोस्तों, कैसे हो। तो आज हमारे पास बनने के लिए आई हुई है ये मशीन। तो इस पर लिख रहा है MB कलेक्शन। तो इस मशीन का ये बोर्ड है, इसमें से ये बोर्ड निकला था, ये हीटसिंक निकला था, ठीक है ना। तो अभी हम कुछ मॉसपेड इसमें से यूज़ करने वाले हैं, कुछ हम अपने पास से लगाएंगे और जो ये हीटसिंक है हम न्यू हीटसिंक ही इसमें लगाएंगे, ठीक है ना। तो इसमें ये इस तरीके से सामान है। तो अभी हम इसको दोबारा से नए तरीके से ही सेट करेंगे। तो इसमें भी ड्राइवर बोर्ड है शायद उनका, तो ये शायद मुरादाबाद के बताते हैं, मुरादाबाद के रहने वाले हैं और शायद उनका गुलाम नाम है, ठीक है ना। तो इसको चलिए करते हैं सेट। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ये जो मेन ट्रांसफार्मर है उन्होंने वापस मांगा है अपना, तो इसको हम वापसी देंगे। और इसमें से कुछ मॉसपेड भी वापसी मांगे हैं, उन्होंने कहा है कि खाली 40 मॉसपेड इसके काम में लेने हैं और बाद नहीं सॉरी 20 मॉसपेड काम में लेने, बाद बाकी मॉसपेड रिटर्न करने, ठीक है ना। तो चलिए करते हैं इसको सेट। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये उन्होंने PCB पहले ही हमसे मंगवा लिया था, तो हम इसी PCB को इसमें यूज़ करने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए करते हैं इसको सेट। धन्यवाद। और वीडियो पर बने रहें, पूरा वीडियो देखें। तो जो हम 4000 वाट मशीन बना रहे हैं, तो हमने ये आप देख पा रहे होंगे, ये साइड है हमने सेट कर ली है, ठीक है ना। और इसकी साइड की हीटसिंक इधर पड़ी हुई है, वो हमने निकाल कर फेंक दिया उसको। और अभी इसमें कुछ काम नहीं हुआ है, अभी इसमें निकल करके और रेजिस्टेंस वगैरह सब सेट हुआ। फ़िलहाल ये इस तरीके से है। ये इधर उन्होंने पुरानी मॉसपेड लगवाई हैं और इधर नई मॉसपेड है, ठीक है ना। तो चलिए करते हैं इसको सेट। जो हम 4000 वाट मशीन बना रहे हैं, तो ये हमने इसका माल जो है खोल दिया है सबका। और अब इसमें हम फ़ैन वगैरह सारा कुछ चेंज करने वाले हैं। तो चलिए करते हैं इसको सेट। फ़िलहाल तो ये हमने सब इसको दोबारा से सेट करेंगे, ठीक है ना। और जो साइड वगैरह है वो हम तैयार कर चुके हैं इनको, ये साइड हम सेट करने वाले हैं। जो हम मशीन बना रहे हैं, हमने जो ये जो है आपकी साइडें सेट कर ली हैं, ठीक है ना। दोनों साइडों में ये सेट हो गया है। कैपेसिटर भी हम सेट कर चुके हैं और हमने फ़ैन भी चेंज कर दिए हैं इनमें। और जो ये आपका स्पीकर सॉकेट बाहर लगे हुए थे, ये हमने अंदर को करके लगा दिए हैं। और ये हमने न्यू लगाए हैं J2, ठीक है ना। पुराने हमने तोड़ कर फेंक दिए क्योंकि पुराने के सही नहीं थे। और अभी जो है इसका पैनल हम तैयार करेंगे। और अभी देखते हैं कि ड्राइवर बोर्ड और ये जो है आपका प्रोटेक्शन बोर्ड किधर सेट होना है। तो चलिए करते हैं इनको सेट और वीडियो पर बने रहें। और अभी इसकी मेन लीड और निकालेंगे हम बाहर, ठीक है ना। तो चलिए करते हैं इसको सेट। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। तो हमारे 4000 वाट मशीन है, तो हमने इसको थोड़ा थोड़ा सेट कर दिया है, ठीक है ना। आप देख पा रहे होंगे हमने वायरिंग वगैरह भी इसमें कर दिया है इस साइड में। और इसमें मेन ट्रांसफार्मर भी सेट कर दिया है, डुअल डोर जो बोलते हैं जिसको। और ड्राइवर बोर्ड भी सेट कर दिए हैं, प्रोटेक्शन बोर्ड भी सेट कर दिए हैं। और अभी प्रोटेक्शन बोर्ड का वायर हम लगाएंगे इसमें। तो चलिए करते हैं इसको सेट। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। तो जो ये हमारी मशीन थी, तो इसको हम इसमें केमिकल भी डाल चुके हैं, केमिकल भी हमारा सेट हो रहा है, ठीक है ना। तो अभी थोड़ा सेट नहीं है लेकिन हो जाएगा। और इसमें बेस्ट ट्रबल बोर्ड सॉरी प्रोटेक्शन बोर्ड और जो है ड्राइवर बोर्ड वगैरह सेट हम कर चुके हैं।
और ये जो है कैपेसिटर सप्लाई भी सेट कर दिया है, मेन लीड भी हमने इसका बाहर निकाल दिया है, ठीक है ना। तो अब इसका जो है अब ये इसका फ्रेंड रह गया है सामने का, तो सामने का फ्रेंड अब इसको करते हैं सेट, और जब आपको दिखाएंगे तो चलिए करते हैं इसको सेट। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। तो हम इसका डायल में जो है बेस ट्रबल बोर्ड फिक्स कर चुके हैं, ठीक है ना, तो इन्हें सेट कर चुके हैं। और जो हमारे सरकाने वाले स्विच होते हैं हम इनको भी सेट कर चुके हैं, ऑन ऑफ स्विच भी हम लगा चुके हैं। तो अभी हमारा व्यू मीटर रह गया है और हमारे जो है ये एलईडी रह गई हैं। तो चलिए करते हैं इसको सेट। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, धन्यवाद। तो हम जो है इसमें व्यू मीटर लगा चुके हैं तैयार करके, ठीक है ना। तो हो गया है इसका व्यू मीटर तैयार। और अब चलिए हम इसको इसमें सेट करते हैं, ठीक है ना। तो इसको सेट करने के बाद जब आपको दिखाएंगे, और जो व्यू मीटर हैं हमारे, कुछ व्यू मीटर हमारे अभी तैयार नहीं हो पाए हैं, ठीक है ना। अगर आप भी ज़्यादा व्यू मीटर ज़्यादा क्वांटिटी में लेना चाहते हैं तो हम ज़्यादा क्वांटिटी में दे देंगे आपको, ठीक है ना। तो चलिए करते हैं इसको सेट। जो हमारा 4000 वाट मशीन थी इसको हम रेडी कर चुके हैं, ठीक है ना। तो जो हमने इसमें मॉसफेट लगाए हैं वो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 दूनी 20 और 20 दूनी 40, ठीक है। 40 हमने मॉसफेट यूज़ किए हैं। और इसमें जो है हमने 42 एम्पीयर ट्रांसफार्मर यूज़ किया है। और जो इसका ओल्ड ट्रांसफार्मर था वो यहाँ पर रखा हुआ है। तो ये जिनका मशीन है वो मैन अपना वापसी मांग रहे हैं, तो ये मैन हम वापसी देंगे। तो इसमें जो पहले आपका ये इस तरीके से जो है इसका बेस ट्रबल बोर्ड था, ये निकला था, तो हमने दोनों बोर्ड नए न्यू लगा दिए हैं, ठीक है ना। तो ये भी जो बोर्ड हैं ये उन्हीं के बोर्ड हैं। तो ये ड्राइवर बोर्ड भी उन्होंने अपने ही यूज़ करवाए हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ फिक्स किए हुए हैं ड्राइवर बोर्डों को। और प्रोटेक्शन बोर्ड ये इधर फिक्स किए हुए हैं, ये हमारे हैं, ठीक है ना। और ये सप्लाई मैंने उनको पहले बना कर दिया था, तो अब उन्होंने ये सप्लाई इसी में लगवा दिया, सेट करवा दिया है, ठीक है ना। और ये हेड सिंक वगैरह सब हमने न्यू लगाया है इसमें। तो ये जो है आपका ए चैनल का फ़ैन है और उधर बी चैनल का फ़ैन है। तो चलिए इसको टेस्ट कराते हैं आपको कैप लगा करके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। तो फाइनली हमने इसका कैप लगा दिया है, ठीक है ना, ये आप देख पा रहे होंगे। और हमने जो है ये ए चैनल में स्पीकर वायर लगा रखा है और ये हमने J2 ए चैनल में लगा रखा है, ठीक है ना। तो चलिए इसको करते हैं ऑन। अब ये ऑन है, ठीक है ना। वो एक साइड पर ही कॉलम है खाली, तो जब थोड़ा देर हो रहा है। और ये ब्लूटूथ हमने इस फ़ोन से कनेक्ट किया हुआ है। तो हम पूरा आपको गाना नहीं सुना सकते, लेकिन कॉपीराइट आ जाता है, ठीक है ना। तो बिल्कुल लोग के एम्प है और ये एम्प पैक हो जाएगा और ये जाने के लिए तैयार है। तो ये शायद मुरादाबाद से वो बताते हैं और गुलाम नाम है शायद उनका। और वीडियो पसंद आ तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, धन्यवाद। और ये मेन ट्रांसफार्मर है उसका, ये पीस वापस जाएगा।